हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं ऑनलाइन फ्री स्टडी यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में देखेंगे हम आरआरबी एएलपी 2018 का जो आज का एग्ज़ाम था 17 अगस्त का थर्ड शिफ्ट का जो एग्ज़ाम था उसके मैथ, रीजनिंग और जो करंट अफेयर्स और जनरल साइंस के भी क्वेश्चंस थे उनको देखेंगे, उनके सॉल्यूशन देखेंगे। तो यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है जिसने अभी आरआरबी एएलपी का थर्ड शिफ्ट का एग्ज़ाम दिया, उनको आंसर्स कीज मिल जाएंगी। और जिसका 20 अगस्त को एग्ज़ाम है तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि पैटर्न पता चल जाएगा कि किस पैटर्न्स पे क्वेश्चंस आ रहे हैं। ठीक है, ओके। तो देखिए, अगर आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछने आते हैं एग्ज़ाम से रिलेटेड तो फेसबुक या टेलीग्राम पर टाइप कीजिए, सर्च कीजिए ऑनलाइन फ्री स्टडी, ओके। और वहाँ पर आप अपना कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं स्टडी रिलेटेड। ठीक है, ओके। तो देखिए, पहले देखते हैं मैथ्स से क्वेश्चन जो हैं, मैथ्स से क्वेश्चन आए थे कुछ। ठीक है, तो ये देखिए मैथ पे क्वेश्चंस थे। देखिए पहला क्वेश्चन जो था, ठीक है, मैथ्स से क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन था टाइम एंड वर्क का। ठीक है, तो देखिए हमें 5 मैन और 5 वुमेन दी थी और बोला था 5 मैन और 5 वुमेन इक्वली है। ठीक है, इक्वल है, ओके। और ये 5 वुमेन नहीं है, यहाँ पर 3 वुमेन है। कितनी है? यहाँ पर 3 वुमेन है। ठीक है, ओके। तो 5 मैन और 3 वुमेन इक्वल हैं। ठीक है, ओके। और ये तीनों के तीनों अगर अगर काम करते हैं तो 20 दिन तक काम कर सकते हैं। ठीक है, तो पूछा था उन्होंने 3 मैन और 4 वुमेन कितना दिन में काम कर लेंगे। ठीक है, तो हमने क्या करा, इक्वेशन निकाली। 5 वुमेन और 3 वुमेन के बराबर हमने निकाला 2 वुमेन जो हैं 1 मैन के बराबर काम करेंगी। क्या करेंगी? 2 वुमेन जो हैं, ठीक है, 2 वुमेन जो हैं किसके बराबर काम करेंगी? 1 मैन के बराबर। ठीक है, ओके। उसके बाद हमने इक्वेशन में रखा, यहाँ पर जो इक्वेशन थी, यहाँ पर जो इक्वेशन उन्होंने बताई थी, यहाँ पर इक्वेशन में रखने के बाद, ठीक है, तो हमें पता है कि 2 मैन के 1 मैन के बराबर है वुमेन। तो देखिए 3 इंटू 2 कितना हुआ? 6 हो गया। ठीक है, प्लस 4 वुमेन है ही। ठीक है, 4 वुमेन है, उसके उसके बराबर देखिए मान लीजिए 20 इंटू 10 दिया हमें, 20 इंटू 10 मतलब 10 दिन के तक काम करेगा। ठीक है, और हमारे पास कितने दिन आ जाएंगे? हमारे पास सिंपली आ जाएंगे 20 दिन। ठीक है, सिंपली क्वेश्चन था, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, इसको आप ऐसे ही निकाल सकते थे। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन दिया था बहुत सिंपल। देखिए हमें निकालना था 250 का 40%। कितना निकालना था हमें? हमें निकालना था, हमें ये यहाँ पर निकालना था 240 का, सॉरी 250 का 40%, सॉरी 40% निकालना, मैंने यहाँ पर 40% निकाल दिया, तो आप निकाल सकते हैं 115% आ जाएगा। ठीक है, ओके। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपको दिख रहा होगा 1/1 प्लस साइन। कोई बात नहीं, आपको नहीं दिख रहा है तो यहाँ से हम जूम कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हम यहाँ पे जूम कर देते हैं। ठीक है, अब आपको दिखने लगा होगा। ठीक है, ओके। थर्ड क्वेश्चन जो दिया है 1/1 प्लस साइन प्लस 1/1 माइनस साइन, आपसे पूछा था, क्वेश्चन पूछा है आपसे कि क्या होगा, आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पर हमें ऑप्शन नहीं मिले तो हमने क्या किया, इसका एलसीएम ले लिया। एलसीएम ये आएगा ऊपर, ठीक है, और ये आपका यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, 1 से 1 कट जाएगा, साइन से साइन कट जाएगा। ठीक है, क्या कट जाएगा? 1 से 1 कट जाएगा, साइन से साइन कट जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या होगा, 2 बचेगा हमारे पास। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, देखिए साइन से साइन कट जाएगा, 1 प्लस 1 2 हो जाएगा। ठीक है, ओके। तो बचेगा हमारे पास 1 माइनस साइन स्क्वायर को हमने कॉस स्क्वायर थीटा कर दिया। और कॉस स्क्वायर थीटा जो होता है वो किसका रेसिप्रोकल होता है? सेक स्क्वायर का, सेक का। ठीक है, तो हमने यहाँ पर आंसर हमारा क्या आ गया, हमारा आंसर आ गया 2 सेक स्क्वायर थीटा। ठीक है, तो ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, उसके अलावा देखते हैं आगे कौन सा क्वेश्चन है। देखिए आगे हमारे पास क्वेश्चन था, देखिए हमसे पूछा था विकर्ण कितने होंगे। हमसे पूछा, एक पॉलीगन दिया था और हमसे पूछा था विकर्ण कितने होंगे। नंबर ऑफ वैल्यूज दी थी 15। ठीक है, नंबर ऑफ जो डायनोगोल्स पूछे थे हमने, यानी कि विकर्ण पूछे थे, तो इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है। ठीक है, तो सिंपल फॉर्मूला था वो n कोष्टक में n-3/2 होता है। तो n हमारे 15 दिया है और n-3 करेंगे तो 12 आएगा अपॉन 2 आएगा, तो इसका आंसर आएगा 90। कितने आएगा? 90 आएगा। ठीक है, ओके। और एक और क्वेश्चन पूछा था बहुत ही, देखिए जो मेंसुरेशन से क्वेश्चन पूछा था वो इस टाइप का क्वेश्चन पूछा था। देखिए आपको ए और बी की दूरी निकालनी है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी निकालनी है। ठीक है, तो हमने क्या करा, इसको r1 मान लिया, इस त्रिज्या को r1 मान लिया, इसको r2 मान लिया, और यहाँ तक की दूरी d मान ली। तो हमारे पास एक फॉर्मूला था, सिंपली फॉर्मूला होता है ये, हमारे पास फॉर्मूला है। ठीक है, हमारे पास फॉर्मूला क्या है, हमारे पास ये रहा फॉर्मूला। ठीक है, तो
इस फॉर्मूले में रखेंगे, ठीक है, ए बी इक्वल टू अंडर रूट डी स्क्वायर माइनस R1 माइनस R2 का आर का होल स्क्वायर, ठीक है। इससे करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, जो भी वैल्यू दी होंगी, क्योंकि वैल्यू हमारे पास नहीं है, वैल्यू दी होंगी तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। नहीं तो ये आपका फॉर्मूले बेस्ड ही क्वेश्चन होगा, ठीक है। ओके, तो देखते हैं अब इसके बाद देखते हैं हम रीजनिंग क्वेश्चन। रीजनिंग क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आए थे। देखिए कैलेंडर में से हमेशा क्वेश्चन आ रहा है, तो कैलेंडर का क्वेश्चन करना है। देखिए कैलेंडर, एज और जो मिरर इमेज और जो आपका क्लॉक वाले क्वेश्चन आ रहे हैं वो आपको कर लेने हैं, ठीक है। जो भी क्वेश्चन मिले हैं मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। तो हमसे पूछा 5.49 में एंगल क्या होगा, तो घड़ी से क्लॉक से क्वेश्चन आया था। तो इसका एक फॉर्मूला आता है 11/2 m इक्वल टू 30 हावर प्लस माइनस थीटा। तो हमें थीटा पूछा था, तो 49 इक्वल टू होगा, देखिए m बराबर होगा 49, ठीक है, मिनट, ठीक है, जहाँ पर हम मिनट बोलते हैं। हावर दिए हैं 5 घंटे, ठीक है, प्लस माइनस थीटा। तो यहाँ से थीटा निकल कर जो आएगा हमारा, ठीक है, तो यहाँ पर जो थीटा आएगा वो आएगा 119.5 डिग्री। क्या आएगा? 119.5 डिग्री हमारा थीटा होने वाला है, ठीक है। ओके, तो देखिए एक और नंबर सीरीज दी थी हमें, आप नंबर सीरीज 2 से 3 4 बार समथिंग पूछ ली है। तो देखिए हमें नंबर सीरीज दी थी 2, 5, 11 और 27, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा आपका 47 होने वाला है, ठीक है। ओके, इसके बाद आपको एक देखिए एक बर्ड्स की सीरीज दी थी DWCXKR, ठीक है। तो ये सारे के सारे देखिए DW का उल्टा है, क्या है? D क्या है? W का उल्टा है, C क्या है? X का उल्टा है, K क्या है? R का उल्टा है, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या आएगा? फिर उसके बाद आएगा S, ठीक है। ओके, तो ये हमारा रीजनिंग का चैप्टर था। रीजनिंग में जो भी क्वेश्चन पूछे थे वो ये थे, और कुछ भी जो भी क्वेश्चन आपके बचे हुए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, उनके आंसर आपको जरूर मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए हम देखते हैं अब जनरल साइंस में से क्या क्या पूछा गया था। देखिए जनरल साइंस में से आपको बेग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए बेग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, फॉस्फोरस का परमाणु संख्या पूछी गई थी। फॉस्फोरस की परमाणु संख्या जो है 15 है, ठीक है। हमसे पूछा गया था 3 चीज़ें दी थी हमें, पानी, विषम, इसमें से निकालना था हमें पानी, अलॉय और हवा और मिल्क। तो आपको मिल्क जो होने वाला था उसका विषम होने वाला था, ठीक है। खून का थक्का किस विटामिन से बनता है, किस विटामिन के कारण बनता है? तो ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो खून का थक्का बनता है विटामिन के कारण बनता है, ठीक है। ओके, और हमसे पूछी थी कार्य की इकाई क्या है, तो कार्य की इकाई है जूल। क्या है कार्य की इकाई? जूल, ठीक है। दर्पण से क्वेश्चन आया था, अवतल और उत्तर दर्पण से क्वेश्चन आए थे। पौधे का बौना होने का कारण क्या है? पौधे के बोने होने का कारण पूछा था हमसे। तो देखिए बोने होने का कारण का आपका एक क्वेश्चन था, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन से क्वेश्चन था। तो COSO4 का रिडक्शन और ऑक्सीडेशन पूछा था आपसे, इनमें से कोई सा पूछा था, रिडक्शन होगा या ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है। तो आपका देखिए रिडक्शन होगा, ठीक है, ऑक्सीडेशन नहीं होगा, ठीक है। ओके, देखते हैं करंट अफेयर से क्वेश्चन क्या क्या पूछे थे। तो करंट अफेयर से पहला ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सरल क्वेश्चन है, डिफेंस मिनिस्टर कौन है? तो देखिए पहली महिला डिफेंस मिनिस्टर जो है वो निर्मला सीतारमण, तो बहुत ही फेमस है निर्मला सीतारमण, ठीक है। फॉरेन सेक्रेटरी पूछ लिए थे हमसे, विदेशी मंत्री जो हैं, विदेश मंत्री जो होते हैं वो हमसे पूछ लिया था, ठीक है। तो ये इनका नाम है विजय गोखले। क्या नाम है? विजय गोखले। थर्ड पूछा था हमसे क्वेश्चन, हॉकी 2018 वर्ल्ड कप यानी कि जो जूनियर का विश्व कप किसने जीता? तो यह जीता था इंडिया ने। कहाँ जीता था? इंडिया ने, ठीक है। ओके, अगला है एनीथिंग बट खामोश के लेखक कौन है? एनीथिंग बट खामोश के लेखक यानी कि एक पुस्तक है, देखिए खामोश बर्ड जो है शत्रुघ्न सिन्हा बहुत बार बोलते थे अपनी मूवीज में। तो ये जो बुक लिखी है वो लिखी है शत्रुघ्न सिन्हा ने, ठीक है। ओके, किसने लिखी? शत्रुघ्न सिन्हा ने ये लिखी है, ठीक है। ओके, देखिए और अब देखते हैं पांचवें, नालंदा की भाषा क्या है? सॉरी, नागालैंड की भाषा क्या है? नागालैंड की भाषा कुछ इस प्रकार हुई, देखिए जो आपको दे रखा है यहाँ पर, जो देखिए CRCOLE, क्रोकले, सॉरी कुछ इस प्रकार की ये लैंग्वेज होती है, ठीक है। नेक्स्ट है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। देखिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस में दिया जाता है? तो देखिए ये दिया जाता है साइंस के लिए। किसके लिए आता है? साइंस में जो भी आप अच्छी चीज करते हैं उसमें दिया जाता है। देखिए इसमें CSIR जो साइंस में, तो साइंस में सबसे बड़ा जो पुरस्कार है वो यही है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, ठीक है। ओके, देखिए 7वां नंबर क्वेश्चन है, अश्विन ने डेनिश लेली का रिकॉर्ड किस ग्राउंड में तोड़ा? डेनिश जो लेली है उनका रिकॉर्ड
किस ग्राउंड में तोड़ा? तो तोड़ा तो नागपुर में है, लेकिन क्या देखिए कैसे तोड़ा, 300 विकेट लिए 54 टेस्ट मैच में। ये सबसे कम मैच में और सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले भारतीय बन गए हैं, ठीक है, टेस्ट क्रिकेट में। तो ये कहाँ पर हुआ था, कहाँ पर किया था इन्होंने? नागपुर में, ठीक है। श्रीलंका के खिलाफ ये मैच था, ठीक है। इस मैच में नागपुर में खेला गया और इसमें अश्विन ने 300 विकेट किए थे 54 टेस्ट में, ठीक है। नेक्स्ट है संघाई महोत्सव कहाँ होगा? देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, संघाई महोत्सव जो होता है 8 नंबर क्वेश्चन हमारा, वो मणिपुर में होता है, ठीक है। नालंदा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर कौन सी चीनी ने विजिट किया था? तो ये क्वेश्चन देखिए कौन से चीनी ने विजिट किया था, ये प्रथम था या पहला था, ये क्वेश्चन वही मिला, लेकिन इतने क्वेश्चन मिला तो आपका इसका सही से आंसर नहीं मिल पाया, ठीक है। ओके, आई थिंक ये पूरी की पूरी वीडियो आपको अच्छी लगेगी। सारे के सारे क्वेश्चंस में और आंसर सारे सही हैं, कोई भी कहीं से ऐसा नहीं लिया गया है क्वेश्चन के, कहीं से मैंने बाहर से ले लिया है। जो क्वेश्चंस आए हुए हैं वही क्वेश्चंस लिए हैं। टाइम इसलिए लगा है वीडियो बनाने में क्योंकि क्वेश्चंस ढूंढने पड़ते हैं, सही क्वेश्चन ढूंढने पड़ते हैं। मैं अपने से नहीं बनाता हूँ क्वेश्चन, क्योंकि फेक वीडियो बनाना सही बात नहीं है। आप लोगों का एग्ज़ाम है और आप लोगों को आंसर्स कीज भी चाहिए, और जो भी व्यक्ति आगे 20 अगस्त को एग्ज़ाम है तो उनका भी एग्ज़ाम है, तो उनको भी सही क्वेश्चन प्रोवाइड कराना है मुझे। तो देखिए सही क्वेश्चंस मैं डालूंगा इसमें और सही आंसर भी डालूंगा। अगर आंसर गलत भी हो जाता है तो देखिए उसको हम कमेंट बॉक्स में मैं सही कमेंट बॉक्स में हाईलाइट करके डाल देता हूँ, ठीक है। ओके, तो आई थिंक आपको ये सारी वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर अभी तक हमारा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे क्या हो सारी की सारी वीडियोस और सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। थैंक यू फ्रेंड्स वॉचिंग दिस वीडियो।